साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर कवि सीएल दीवाना फिर आपका यूट्यूब में फिर से स्वागत वंदन अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों, इसी खुशी में आइए एक कविता सुनते हैं जो दर्द मोहब्बत पे आधारित है। श्री दीवाना साहित्य कला नवयुवक मंडल समिति आपका फिर से तहे दिल से स्वागत वंदन अभिनंदन करता है। दोस्तों, इसी खुशी में आइए अपने मनीषी कवियों का भी मैं तहे दिल से स्वागत वंदन अभिनंदन करता हूँ। वाकई दोस्तों, ये एक ऐसी कहानी है जिसमें प्रेम मोहब्बत स्नेह की भावना रहती है और दोनों में बड़ा सच्चा प्रेम हो जाता है और अचानक एक आंधी आती है, दोनों जुदा हो जाते हैं। वो उसके लिए तड़पता है, ये इसके लिए तड़पता रहता है और संयोग नहीं बन पाता कि दोनों का मिलन कैसे हो। तो दोस्तों, एक ऐसी दास्तान है जो दोनों तरफ रहे हैं। कोई यहाँ तड़प रहा है, कोई वहाँ तड़प रहा है, पर दोनों तरफ रहे हैं। एक दूसरे के मुझसे मिलने के लिए, एक दूसरे से बातें करने के लिए, एक दूसरे से साझा अपना दर्द मोहब्बत को बांटने के लिए लोग एक भटक रहे हैं और मिलन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, आइए सुनते हैं वो कविता जो हमने तड़पते दिल पे लिखा है। तो आइए सुनते हैं वो कविता जो हमने दिल से लिखा है, बड़े जतन से लिखा है और ख़ास तौर पे आप लोग के लिए लिखा है। तो दोस्तों, ये कविता आपको कैसी लगी इससे लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट दिल से कहे तो दोस्तों उठाइए कलम, लिखिए, कमेंट करिए, सवाल पाइए जवाब। अगली कड़ी में फिर मिलेंगे जनाब। तो आइए देर नहीं करेंगे, सीधे कविता पे आएंगे। तो दोस्तों, आइए सुनते हैं वो कविता जो हमने दिल से लिखा है। कविता का शीर्षक है दर्पण टूट कर बिखर जाता है। यारो वो क्या जाने आजकल ये दर्द मोहब्बत क्या होती है। यारो वो क्या जाने ये दर्द मोहब्बत क्या होती है। जब दिल फपक फपक कर रोता है, जब दिल फपक फपक कर रोता है, पत्थर भी मोम सा हो जाता है। जब दिल फपक फपक कर रोता है, पत्थर भी मोम सा हो जाता है। समा जल कर परवाना हो जाती है, समा जल कर परवाना हो जाती है। दर्पण टूट कर बिखर जाता है, दर्पण टूट कर बिखर जाता है। बादल गरजने लगते हैं गगन में, बादल गरजने लगते हैं गगन में। बिजली चमक कर बरसात कर देती है जमी पे, बिजली चमक कर बरसात कर देती है जमी पे। मंदिर की घंटियाँ बजाएं, मंदिर की घंटियाँ बिना बजाए बजती रहती हैं। मंदिर की घंटियाँ बिना बजाए बजती रहती हैं। मंदिर के घर द्वार पे बजती रहती हैं। पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है, पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। जो वो सच्चा प्यार देखते हैं, पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। जो वो सच्चा प्यार देखते हैं। फूलों की असीम वर्षा होती है, वरमाला गले में अपने आप आ जाती है। वरमाला अपने गले में अपने आप आ जाती है, वरमाला गले में अपने आप आ जाती है। क्योंकि सच्ची मोहब्बत पर भगवान खुश होकर आशीष देते हैं। क्योंकि सच्ची मोहब्बत पर भगवान खुश होकर आशीष देते हैं। कहता है डॉक्टर सीएल दीवाना, कहता है डॉक्टर सीएल दीवाना, ऐसी सच्ची मोहब्बत को नमन है। कहता है डॉक्टर सीएल दीवाना, ऐसी सच्ची मोहब्बत को नमन है, ऐसी सच्ची मोहब्बत को नमन है, ऐसी सच्ची मोहब्बत को नमन है। आइए इसी खुशी पे एक और कविता सुनते हैं जो जल बचाओ पे आधारित है। तो दोस्तों, जिसका शीर्षक है व्यर्थ पानी ना बहाएं। यारो जल ही जीवन है, उसका संकट गहरा रहा है। यारो जल ही जीवन है, उसका संकट गहरा रहा है। नदियों का जल स्तर आजकल नीचे आ रहा है, नदियों का जल स्तर आजकल नीचे आ रहा है। पेड़ पौधे भी हरियाली में थे, आजकल सूख रहे हैं पेड़ों में। पेड़ पौधे भी हरियाली में थे, आजकल सूख रहे हैं पेड़ों में। जल संरक्षण दिवस मनाया गया, जल संरक्षण दिवस मनाया गया। आओ हम भी जल का संरक्षण करें। जल संरक्षण दिवस मनाया गया, आओ हम भी जल का संरक्षण करें। व्यर्थ पानी बहाना बंद करें,
व्यर्थ पानी बहाना बंद करे, जहाँ देखें टूटी फूटी पाइप को उसे तत्काल बनवाए स्थान में। जहाँ देखें टूटी फूटी पाइप को उसे तत्काल बनवाए स्थान में। व्यर्थ पानी बहने ना पाए सड़क नाली के गलियों में। व्यर्थ पानी ना बहने पाए सड़क नाली के गलियों में, क्योंकि नदियों का जल स्तर आजकल कम हो रहा है। क्योंकि नदियों का जल स्तर आजकल कम हो रहा है। नदियों का जल स्तर कम हो रहा है। हमको इसकी सुरक्षा व्यवस्था करना होगा। हमको इसकी सुरक्षा व्यवस्था करना होगा। पशु पक्षी को भी पानी संरक्षण करना होगा। पशु पक्षियों को भी पानी संरक्षण करना होगा। वो भी हमारे देश की धरोहर हैं। वो भी हमारे देश की धरोहर हैं। उनको भी दाना पानी का इंतज़ाम करना होगा। उनको भी दाना पानी का इंतज़ाम करना होगा। कहता है डॉक्टर CL दीवाना, कहता है डॉक्टर CL दीवाना, जल ही जीवन है यारो, जल ही जीवन है, उसका संरक्षण करना हमारा एक फर्ज बनता है। यारो जल ही जीवन है, उसका संरक्षण करना हमारा एक फर्ज बनता है, हमारा एक फर्ज बनता है। उसे निभाएंगे, उसे निभाएंगे, जल संरक्षण करके जाएंगे, जल संरक्षण करके जाएंगे।